कंटिन्यू मशीन काम कर रही है। डाउन हो तो गया, ऊपर तक भरता था। तो पैप को थोड़ा छोटा ना करा ले, छोटा करा ले पैप को। ना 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 ठीक है। इतना नहीं फर्क पड़ता इससे। पड़ता तो नहीं है पर पानी तो खींच रहा। पानी खींचेगा, ये बात जनरेटर चलते हैं ना, हमारा मोटर तो लीक हो रखी है वो। इतना चल जाता है पर थोड़ा ध्यान रखें तो और भी बेटर रहेगा। हाँ तो फिर पीस काट दूँगा, थोड़ा छोटे कर दूँगा। पहला पाइप लगाऊंगा ट्रैक की पाइप। कम से कम 40 फुट के 30 फुट का इस तरीके से करोगे ना बढ़िया रहेगा। ज़्यादा प्रेशर ना ज़्यादा नहीं है, कम है, हो जाएगा इतना। पीछे से पानी आ रहा है ना, तो वो वहाँ भी भर रहा है, इधर भी दिखाई हो रहा है। मशीन ओके, मशीन में कोई दिक्कत नहीं है।